अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं होम्यो डॉक्टर ज़हीर। आज मैं आपको बच्चों में कफ़ के मुतल्लिक होम्योपैथिक मेडिसिन बताऊंगा। खांसी के मुतल्लिक ख़ासकर वूपिंग कफ़ या काली खांसी जिसे कहा जाता है आम तौर पे, जिसकी आवाज़ बहुत ज़्यादा शदीद होती है और मुख्तलिफ़ किस्म की आवाज़ होती है। आम खांसी से ज़रा हट के जो अंदर से घूं घूं करके आवाज़ निकलती है खांसी की। और इसका जो अटैक है वो रात को नींद के दौरान खांसी का ये जो दौरा है ये अटैक होता है, दौरा पड़ता है। और इसमें जो है ख़ासकर ऐसा महसूस होता है कि जैसे गले में कुछ फंस गया है और और वो निकालने से नहीं निकल रहा और बार बार खांसी करना पड़ती है उसके लिए। और मरीज़ जो है उसको बहुत ज़्यादा सर्दी भी महसूस होती है। गर्मियों के दिनों में भी वो सर्दी महसूस करता है और उसे बहुत आम लोगों की निस्बत ज़्यादा, अगर सर्दी का मौसम है तो आम लोगों की निस्बत ज़्यादा सर्दी महसूस होती है। और जो है बलगम का अखराज कम हो जाता है, घट जाता है। उसमें जितनी खांसी आती है उस हिसाब से रेशा या बलगम नहीं निकलता। और रात को नींद के दौरान इस तरह से खांसी महसूस होती है जैसे गला घुट रहा है और गला घोंटने वाली खांसी के दौरे जो है वो बार बार पड़ते हैं। और छोटे बच्चों को ये ज़्यादातर खांसी का जो है ये अटैक रात को सोते हुए नींद के दौरान होता है। और दूसरा इसका ये एक बड़ा सिम्टम है कि खांसी बड़ी गहरी और खुरदरी किस्म की होती है और आम तौर पर ये ज़्यादातर रात को ही खांसी का अटैक होता है और रात को ही ये होती है वूपिंग कफ या काली खांसी जिसे कहते हैं। इसकी बहुत ज़बरदस्त मेडिसिन है बच्चों के लिए, ख़ास कर मैं बता रहा हूँ, आप उसे देख लें, समझ लें। सबसे पहली मेडिसिन बेसिलिनियम है। ये मैं आपको दिखा देता हूँ। ये 30 पोटेंसी में आपने लेनी है बेसिलिनियम। ये देख लीजिए, बेसिलिनियम 30 पोटेंसी में आप ले लेंगे। बेसिलिनियम 30 पोटेंसी में। दूसरी मेडिसिन इसके साथ आप इस्तेमाल करेंगे ड्रोसिरा। ड्रोसिरा भी आपने 30 पोटेंसी में लेना है। ये देख लीजिए, ड्रोसिरा 30 पोटेंसी में। अब आपने करना यूँ है कि इन दोनों मेडिसिन को आपने लेना है, बेसिलिनियम 30 पोटेंसी में और ड्रोसिरा 30 पोटेंसी में। आपने इस तरह से एक 10 ml की या 15 ml की खाली शीशी ले लेनी है और उसके अंदर ये दोनों बराबर बराबर मिकदार में बेसिलिनियम और ड्रोसिरा ये दोनों बराबर बराबर मिकदार में डाल देंगे और फिर बंद करके ढक्कन उसको 10 से 15 दफ़ा 20 दफ़ा ऐसे मिक्स कर लेंगे। और फिर आपने छोटे बच्चों को ये देनी है 5 कतरे सुबह, 5 दोपहर और 5 रात में। आपने ये मेडिसिन दिन में 3 दफ़ा देनी है बच्चों को जो 1 साल से ऊपर उम्र के हैं और 6-7 साल तक की उम्र के बच्चों को, 8 साल या 10 साल तक की उम्र के बच्चों को आपने इसी तरह से ये देनी है। और इसके साथ 200 पोटेंसी में 2 मेडिसिन है, वो भी मैं आपको बता रहा हूँ, आप देख लीजिए। बेलाडोना 200 पोटेंसी में आपने लेने, ये देखें बेलाडोना 200 पोटेंसी में। और इसके साथ ब्रायोनिया 200 पोटेंसी में है, ये देखिए ब्रायोनिया अल्बा 200 पोटेंसी में। इन दोनों को आपने लेके इसी तरह से खाली फॉइल लेके उसमें मिक्स कर लेना है बराबर बराबर मिकदार में डाल के। और आपने ये 1 हफ्ते में सिर्फ 3 दफ़ा देना है। 2 दफ़ा दे दें या ज़्यादा से ज़्यादा आप 3 दफ़ा दे सकते हैं। एक खुराक, 1 दफ़ा की 1 खुराक है।
یعنی آپ نے اگر یہ ہفتے والے دن ایک خوراک دی ہے، 5 قطرے دیے ہیں ہفتے والے دن، تو پھر آپ اتوار کو نہیں دیں گے، سوموار کو منڈے کو دے دیں 5 قطرے، پھر منگل کو نہیں دیں گے، بدھ کو دے دیں 5 قطرے، یا آپ اسے 2 دن کا وقفہ آپ ڈال لیں، زیادہ بہتر ہے۔ یعنی ہفتے کو دی ہے، اتوار اور سوموار کو نہ دیں، منگل کو دے دیں، پھر بدھ اور جمعرات کو نہ دیں، جمعے کو دے دیں۔ اس طرح سے یہ 3 خوراکیں بن جائیں گی ہفتے میں۔ 2 دن کا وقفہ ڈال کے آپ نے ایک خوراک دینی ہے، بیلاڈونا 200 پوٹینسی اور برائیونیا 200 پوٹینسی کو ملا کے ایک خوراک 2 دن بعد، ایک ہفتے میں 3 دفعہ یہ آپ نے دینا ہے اس کے ساتھ۔ اور جو بیسیلینیم اور ڈروسیرا ہے 30 پوٹینسی میں، یہ آپ نے دن میں 3 دفعہ دینا۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کے حکم سے یہ جو کھانسی کا اٹیک ہوتا ہے اور بڑی شدید کھانسی، یہ آپ محسوس کریں گے کہ 2 سے 3 دنوں میں، 4 دنوں میں آپ کو بہت زبردست اس کا رزلٹ مل جائے گا۔ کھانسی کا جو دورانیہ ہے وہ کم ہو جائے گا، اور اٹیکس بھی کھانسی کے کم ہو جائیں گے۔ رات کو 2 سے 3 دفعہ یا 4 دفعہ 5 دفعہ اگر کھانسی مریض کو شدید قسم کی آتی ہے اور وہ ڈسٹرب ہوتا ہے، نیند خراب ہوتی ہے اور بری طرح کی آوازیں کھانسی کے ساتھ نکلتی ہیں گلے میں سے، ہوں قسم کی، جس طرح سے ووپنگ کف کی ایک ٹپیکل آواز ہوتی ہے، اسے آپ دیکھیں گے کہ وہ آواز بھی کم ہوتی جا رہی ہے، کھانسی بھی کم ہو گئی ہے، اور کھانسی کے جو اٹیکس ہیں وہ بھی کم ہو گئے ہیں۔ تو آپ اس کو جو ہے بیسیلینیم اور ڈروسیرا کو مزید 4-5 دن استعمال کروا دیجیے گا، کھانسی ٹھیک ہونے کے بعد بھی 3 یا 4 دن تک استعمال کروا دیجیے گا۔ اور بیلاڈونا اور برائیونیا جو 200 پوٹینسی والی ہے، اسے صرف آپ نے ہفتے میں 3 دفعہ استعمال کرنی ہے۔ اگر پہلے ہفتے میں کھانسی ٹھیک ہو جاتی ہے تو دوسرے ہفتے میں دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ سمجھتے ہیں تو ابھی کھانسی مکمل ٹھیک نہیں ہوئی، ابھی کھانسی آ رہی ہے، تو دوسرے ہفتے میں بھی آپ 3 دفعہ یہ دے دیں گے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کے حکم سے آپ کا یہ مسئلہ کھانسی والا 100% حل ہوگا۔ شفا من جانب اللہ ہے۔ میں آپ کے لیے دعا گو ہوں، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت و تندرستی عطا کرے۔ بہت ساری دعاؤں کے ساتھ میں ہومیو ڈاکٹر ظہیر آپ سے اجازت چاہوں گا۔ السلام علیکم۔